तोता वह रेलवे ट्रैक की पटरी के बीचों बीच अमरूद का एक बीज लगाता है। तोता रोज उसे पानी देता है। धीरे धीरे पौधा बड़ा होने लगता है और उसमें न खूब सारे अमरूद के फल लग जाते हैं। एक दिन अचानक उसी पटरी पर तेज रफ्तार से ट्रेन आ जाती है। तोता ट्रेन को रोकने की पूरी कोशिश करता है, लेकिन कोई फायदा नहीं होता। ट्रेन पेड़ से टकरा जाती है और उसे नष्ट कर देती है। तोता जमीन पर बैठकर रोने लगता है। अगले ही दिन टूटे हुए पेड़ के पास से एक नया पौधा निकल आता है। तोता अपने पुराने पेड़ के लिए रो रहा है। फिर भी इस तोते के लिए किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।